Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to Bike Mate PK. Gentlemen, the bike that we have today is ये जो बाइक है इसके एक्चुअली दो नाम है, दो नाम से पाकिस्तान में जाना जाता है. वैसे आउट ऑफ पाकिस्तान इट इज़ नोन एज GP1, टारो GP1 एंड इन पाकिस्तान इसे वेलेंटिनो 250cc के नाम से भी जाना जाता है. ओके, वेलेंटिनो 250cc पाकिस्तान के जो लोकल ब्रांड्स है उससे कई गुना बेहतरीन बाइक है. वो इस वजह से कि बेसिकली है तो ये चाइनीज़ मेड बाइक है, चाइना में असेंबल हुई है, लेकिन ये बेसिकली इटालियन ब्रांड है. इसके अगर डिज़ाइन लुक्स देखे जाएं तो ये अपाची 310RR की तरह भी इंडियन बाइक है, जो उसकी तरह भी ये बाइक बहुत ज़्यादा रिजेंबल करता है. अब अगर हम इसकी स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात करें तो उसके लिए हम ये छोटा सा क्लिप देख लेते हैं. बाइक की अब बुलाते हैं इसके ऑनर को, उनसे इस बाइक के बारे में मज़ीद बातचीत करते हैं उनसे और जानते हैं इस बाइक के बारे में मज़ीद उन्हीं की ज़बानी. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. हमजा भाई कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र, ठीक ठाक. इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग ये आपकी तीसरी वीडियो है इस चैनल पे? तीसरी वीडियो है. पहला कौन सा बाइक था? R3 का रेप्लिका डेओन. डायन. ओके. दूसरा? स्काईलाइन निंजा 250. स्काईलाइन निंजा. ओके. इस बाइक पे आने की क्या वजह है आपकी? सर ऑलरेडी जो पहले मैं बाइक यूज़ कर चुका था वो सिंगल सिलेंडर थे. नो डाउट शेप उनकी बहुत प्यारी थी, बट साउंड उनका उस तरह का हैवी बाइक्स जैसा नहीं था. ठीक है. तो ये वेलेंटिनो का बाइक है, ये डुअल सिलेंडर है. नो डाउट इसका साउंड बहुत प्यारा है. ठीक है. इटालियन बाइक है, चाइनीज़ सिंपल इटालियन डिज़ाइन है ये. ठीक है. 250cc है. इसके अंदर उन बाइकों से एक्स्ट्रा हट के ये चीज़ है कि ये वाटर कूल्ड है. ठीक है. इसका पिछला टायर 150 70 100 है और अगला 110 70 100 है. हैंडलिंग में कैसा है? हैंडलिंग इसकी बहुत उनसे ज़्यादा इसकी हैंडलिंग है. इसकी अगर डिग्री पे देखा जाए ज़्यादा डिग्री से ज़्यादा मूव करता है. बताइएगा ये मॉडल कौन सा है और आपने कितने में ख़रीदा, प्राइस इसकी ज़रूर बताइएगा हमें. सर जी ये 2018 मॉडल है. इसकी जो न्यू प्राइस है 530 है, 5,10,000. ठीक है. और इसका आप बता रहे थे दो वेरिएंट्स हैं और उनमें प्राइस डिफरेंस 1 लाख. इसमें ये डिफरेंट है. इसका हैंडल बार डिफरेंट है और स्विंग आर्म इस बाइक और उस बाइक में डिफरेंट है. उन्होंने जैसे ये चेंज किया हुआ है तो उसकी वजह से इसमें 1 लाख रुपए का फ़र्क है. बाकी स्पेसिफिकेशन ऑलमोस्ट सेम. ऑलमोस्ट कलर्स मतलब कलरिंग भी सेम है, बॉडी भी, इंजन सीसीस भी ऑलमोस्ट सारा सेम है. ठीक है. आपका राइडिंग एक्सपीरियंस कैसा है इसका? क्योंकि अभी मैं देख रहा हूँ इस पर अगर आप बैठते हैं तो इसका काफ़ी एग्रेसिव किस्म का इस वक्त राइडिंग पॉस्चर है इसका.
तो ये ऐसा लगता है कि ट्रैक बिल्ट बाइक ट्रैक के ऊपर ही है, वो पर्पस ध्यान में रख के बनाया गया बिल्कुल। तो रोड पे कैसा परफॉर्म करता है ये बाइक? बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। ये इसकी टेल मतलब निकलते वक्त इसकी टेल मारता है, इसकी अच्छा। इतनी पावर है, 35 हॉर्स पावर है ये। ठीक है, आप बता रहे थे कि ये 5 गियर राइट? 5 वैसे तो ये 5 गियर है, बट अदरवाइज दूसरे बाइक के कंपैरिजन इसकी गियर रेशो बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा लेंथ मारता है ये। तो ये बाइक आपने फर्स्ट हैंड लिया था या किसी से लिया आपने ये बाइक? ये मैंने शोरूम से लिया, यूनाइटेड ऑटोज उमर अशरफ मेरा, उनसे ये तीसरा बाइक है। मैं उधर से पिंडी से ये बाइक लेता हूँ। ठीक है, तो इसका खुदा न खास्ता रोड पे चलती है चीज़, एक्सीडेंट्स का हर वक्त ख़तरा मौजूद रहता है। तो इन केस कोई चीज़ इसकी जैसे फेयरिंग्स हो गई या कोई ऐसी चीज़ इसकी ख़राब हो जाती है, टूट जाती है, तो उसकी अवेलेबिलिटी का क्या सीन है? रेडीली अवेलेबल होते हैं या मंगवाना पड़ता है आपको? ऐसे लोग बाइक को लोग देख के यही समझते हैं कि इसकी कोई चीज़ मिलेगी नहीं, कोई चीज़ टूट गई तो उधर लेके जाना पड़ेगा, वो करना पड़ेगा, बट इसकी हर चीज़ अवेलेबल है। उनके मैंने गोदाम वगैरह देखे हैं, उनका वहाँ पे स्टॉक हर इसकी फेयरिंग से लेके टायर, इंजन की हर चीज़ तक है। लास्ट टाइम इसका मैंने फ्यूल इंजेक्टर चेंज करवाया था, मुझे अवेलेबल ईजीली वहाँ से मिल गया था, ठीक है, यूनाइटेड ऑटो से। सही। तो इसका बताइएगा हमें, आपने मॉडिफिकेशंस कुछ की हुई है कि क्या है? नहीं, ये टोटली अपनी जेन्युइन हालत में है, स्टॉक कंडीशन? स्टॉक कंडीशन। मॉडिफिकेशन का तो इसमें मुझे अभी तक कोई मॉडिफिकेशन की ज़रूरत नहीं पड़ी, बिकॉज ये टोटली मॉडिफाइड बाइक है, इसमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। जहाँ से गुजरे लोगों का एक अच्छा रिस्पांस आता है, क्रेजी अबाउट दिस थिंग। और इसमें हाँ, एग्जॉस्ट की बात है, एग्जॉस्ट का थोड़ा मेरा मूड बन रहा है, क्योंकि डुअल सिलेंडर है तो इतनी फ्री ऑप्शन तो मिला हुआ कि एग्जॉस्ट चेंज कर सकते हैं अच्छे साउंड के लिए, बिकॉज डुअल सिलेंडर के आगे मतलब कोई भी एग्जॉस्ट लगे तो अच्छा साउंड देगा। हमें ये बताइएगा इसकी हैंडलिंग का, आप चूँकि अभी आप हमें बता रहे थे कि पंजाब भी काफ़ी ट्रैवल कर चुके हैं इस बाइक पे, जी। तो कैसा एक्सपीरियंस था? इसकी हैंडलिंग कैसी है, मनूवरेबिलिटी कैसी है, कैसे आप मनूवर कर लेते हैं आराम से? बहुत डिफिकल्ट है, यूजर फ्रेंडली है, क्या है? फर्स्ट टाइम अगर सिंगल सिलेंडर से डुअल सिलेंडर पे आएंगे डेफिनेटली आपको थोड़ा सा फ़र्क लगेगा, बट यह है कि ड्यूरिंग पैसेज ऑफ टाइम इसकी हैंडलिंग काफ़ी अच्छी है, रोड ग्रिप बहुत अच्छी है, इसकी पिक अच्छी है, और इसको आप जितना टर्न लेटा कर मोड़ सकते हैं ये मोड़ सकता है। इसके अंदर इतना टायर दिया हुआ है और इसकी इतनी पोजीशन है, इसको आप जितना लिटा सकते हैं, वो आपकी हिम्मत पे डिपेंड करता है कि आप कितना इसको लिटा सकते हैं, क्योंकि उन्होंने तो अपनी तरफ से फुल इसका पिछला 150 का टायर है और अगला 110 का है, तो आप जितना भी इसको लिटा सकते हैं आपको अच्छी रिस्पांस देगा। फुल हैवी बाइक वाला आपको ये प्रोटोकॉल देगा। ठीक है, मतलब इसका रिस्पांस बिल्कुल बिल्कुल नो डाउट। और ठीक है, इसकी माइलेज के बारे में कि ये आपको क्या माइलेज दे रहा है? सर जी, अगर उस तरह देखा जाए ये मतलब बड़ा बाइक है, तो आप जिस सिटी में हैं यहाँ पे ट्रैफिक भी होता है, तो उस तरह आपको ये 15 to 20 किलोमीटर पर लीटर देता है। बट ये 5 इंजन है, एक्सपेक्ट इससे ज़्यादा भी कर सकते हैं, बट ट्रैफिक की वजह से आपको पता ही है इसकी गियर शिफ्टिंग फर्स्ट सेकंड में चल रहा होता है। तो जैसे कि आपने कहा ये बड़ा बाइक है, बड़ा इंजन है, तो बड़े बाइक और बड़े इंजन जब चलते हैं ट्रैफिक के अंदर तो हीटअप का प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो ये मैंने सुना था आपका जो लास्ट बाइक था वो हीटअप का बहुत ज़्यादा इशू दे रहा था। उमर भाई आपकी बात बिल्कुल ठीक है, लास्ट जो 2 बाइक थे वो हीटअप का इशू उनका था, बट वजह यही थी कि वो सिंगल सिलेंडर थे और एयर कूल्ड थे। इसमें रेडिएटर लगा हुआ है, इसमें वाटर कूल्ड है, इसमें मैंने कूलेंट भी डाला हुआ है, और उससे इसका अच्छा रिस्पांस है, इतना हीटअप ये नहीं होता कंपैरिजन विद सिंगल सिलेंडर। ठीक है, तो उनके मुकाबले में ये काफ़ी अच्छा अभी तक इसका हीटअप का कोई सीन नहीं है। इसको मैं लॉन्ग टूर पे इस्लामाबाद, पिंडी, मरी साइड लेके जाता हूँ, हीटअप का इसका कोई इशू नहीं है। ठीक है, तो ये बताइएगा पहाड़ी इलाकों में इसका रिस्पांस कैसा है? चूँकि एबटाबाद बेसिकली है हिल स्टेशन ही है, तो आप इसे कभी नथिया गली या ऊपर की तरफ लेके मेरा ऑलमोस्ट वीक में एक चक्कर नथिया का अयूबिया तक का होता है, तो बहुत अच्छा जाता है। बस मेन चीज़ ये है कि इस तरह के हिली मतलब रोड्स प्लेन्स हो, बेशक उनके अंदर जितनी चढ़ाई हो वो ये जाते हैं, बट रोड ख़राब ना हो, क्योंकि थोड़ी ड्रॉप है। अगर रोड ख़राब होगा तो जंप वगैरह भी इसको थोड़ा जिग-जैग करके गुजारना पड़ता है। 2 बंदे इतनी अच्छी नहीं है, लोड वो नहीं है, क्योंकि नीचे नीचे ड्रॉप है, तो 2 बंदे बैठ के आसानी इसके स्पीड ब्रेकर के ऊपर से परेशानी तो होती है। ड्रॉप के नीचे ड्रॉप हुआ लगता है, ये 2 बंदे पे से लगता है। अब आप मुझे ये बताइएगा कि इन 5,30,000 स्पेंड करने के बाद क्या आप ऐसा सोचते हैं कि इसमें कोई चीज़ ऐसी थी जो होनी चाहिए थी और वो मिसिंग है? अभी तक जो मैंने और हैवी बाइक्स का भी मतलब इतना एक्सपीरियंस रह चुका है, ड्राइव कर चुका हूँ, नो डाउट जो उनमें हैवी बाइक्स में चीज़ें ऑलमोस्ट सेम आपको सब कुछ वही इतनी प्राइस में मिल रहा है। ठीक है, इतने सीसीज़ में 250 सीसी में डुअल सिलेंडर साउंड और स्पोर्ट शेप। ठीक है, तो आपको और मज़ीद इससे कुछ नहीं चाहिए? फ़िलहाल तो कोई नहीं, ना मेरा इसका चेंज करने का मूड है, क्योंकि अभी तक इसकी टोटल स्पीड जितना भगाओ भाग रहा है इसके इनफ नहीं हो रहा, और यहाँ पे ना रोड है ना सड़कें, एबटाबाद में आपको पता ही है। ठीक है, तो हमेशा मेरी जब आपसे बात होती है तो हमारी यही बात होती है कि यहाँ पे रोड्स नहीं है, तो आप इसे टू इट्स फुलेस्ट पोटेंशियल आप इसे चला नहीं सकते यहाँ पे, तो आप क्यों लेते हैं ऐसे भाई? बस इसका यह है कि इसकी लुक अच्छी है, लोगों को पसंद आता है, यूनिक सी चीज़ है। ठीक है, तो यूनिक चीज़ें मुझे लेना अच्छा लगता है।
because I want to look cool. So you want to look cool, that's Yes. why you buy these bikes. Yes. Okay, fantastic. तो पैसा बड़ी मुश्किल से कमाया जाता है, No doubt. ठीक है, आपने भी यकीनन मेहनत करके कमाया, तो अब आप अपने ऑडियंस को क्या मशवरा देंगे कि इतने ज़्यादा पैसे खर्च करने के बाद ये बाइक लेना एक वाइज डिसीजन है या वो किसी और बाइक की तरफ जा सकते हैं? मैं अपने ऑडियंस को ये कहूँगा कि डायरेक्ट वो इस बाइक में ना आए, क्योंकि थोड़ा सा ये एक्सपेंसिव भी है। फर्स्ट एक्सपीरियंस मेरा भी सिंगल सिलेंडर पे हो चुका है, आपके पास दोनों बाइक में कि वो हैं रिव्यूज़। तो पहले सिंगल सिलेंडर लें, उससे थोड़ी सी इसका ये हो कि हैंडलिंग वगैरह का बंदे को कवर हो जाती है, नो-हाउ हो जाती है हैंडलिंग। फिर उसके बाद ये है कि डुअल सिलेंडर पे 1 ईयर यूज़ करें, उसके बाद डुअल सिलेंडर पे हैं तो उनको अच्छा एक्सपीरियंस रहेगा। ठीक है, सो थैंक यू वेरी मच हमजा भाई। ओके जी, मोर फैंटास्टिक, थैंक यू वेरी मच, हैव अ गुड डे। सो जेंटलमैन, ये था आज का रिव्यू और ये थे हमारे ओनर, बाइक के ओनर, जो आपको बता रहे थे कि आपने डायरेक्ट इस बाइक पे 5,30,000 रुपये खर्चा करके नहीं आना। पहले आप 150 सीसी चला लें, हाथ सीधा कर लें, फिर 200 सीसी चलाएं, हाथ सीधा करें, फिर ये एंट्री लेवल का बेसिकली ये बाइक है। ये भी इतना हैवी बाइक नहीं है, इट लुक्स हैवी बट इट इज़ एंट्री लेवल बाइक। तो इससे ऊपर फिर आप जिक्सर पे जाना चाहते हैं, R1 पे जाना चाहते हैं, R6 पे जाना चाहते हैं, तो उसके लिए एंट्री लेवल का बाइक आपको चलाना बहुत ज़रूरी है, ताकि आप लोग यूज़ टू हो जाएँ इसकी हैंडलिंग के साथ, ताकि बड़ा बाइक चलाते हुए आपको मुश्किल पेश ना आए। सो थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। ये जो लाल बटन सब्सक्राइब का है, ये दबाने के लिए है, तो अगर आपने अभी तक नहीं दबाया, डेफिनेटली गो फॉर इट, प्रेस इट बिफोर यू लीव। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो एंड अगर आपके पास कोई सजेशंस हैं तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, मैं ज़रूर आपके सारे कमेंट्स पढ़ता हूं। तो अगर कोई अच्छा आइडिया लगा, डेफिनेटली मैं आपका नाम लेके उस पर एक स्पेशली वीडियो बनाऊंगा। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। स्टे ब्लेस्ड, स्टे ऑसम, अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।